मौसम बदलने समय खांसी और आम बात है, लेकिन अगर लंबे समय तक रहती है तो इससे आपको काफी परेशानी हो सकती है। आज मैं आपको इसके घरेलू नुस्खे बताती हूँ। ये 5 रेमेडी है। काली मिर्च 1/4 टीस्पून यानी छोटी चम्मच, काला नमक 1/4 टीस्पून, अजवाइन 1 टीस्पून, अदरक 4 टीस्पून, इलायची 4-5 इलायची यानी छोटी इलायची। काली मिर्च का बलगम को पतला करके बाहर निकालने में मदद करता है। काला नमक श्वास नलियों को रिलैक्स और जकड़न कम करता है। अजवाइन चेस्ट कंजेक्शन को दूर व खांसी जुकाम ठीक करने में बहुत ही अच्छा है। अदरक लंग्स में इन्फेक्शन और सूखा कफ को कम करती है। चलो अब बनाना शुरू करते हैं। 200 ग्राम गुड़ लीजिए और इसको कढ़ाई में डालकर थोड़ा पानी डाल लीजिए। धीमी आंच पर गुड़ पिघल जाए तब ये पांचों आइटम डाल दीजिए और आपस में मिला दीजिए। गुड़ को ज्यादा नहीं पकाना। धीमी आंच पर 1-2 मिनट पकाकर उतार कर बाद में इसको कांच के जार में रख लें। आधा चम्मच सुबह, आधा चम्मच नाइट में सोते समय जब भी इसको ले गर्म पानी से ले। इसको लेने के बाद ठंडी या खट्टी चीज का इस्तेमाल नहीं करनी है और स्मोकिंग का भी परहेज रखना है। यदि ज्यादा खांसी हो तो जरूरत के अनुसार भी ले सकते हैं। 10 मिनट में रिलीफ फील करेंगे। 5-7 दिन तक यूज कर सकते हैं। यदि खांसी पुरानी है तो ज्यादा टाइम तक भी ले सकते हैं। इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। बच्चों को भी दे सकते हैं, लेकिन 10-12 साल के ऊपर और मात्र 1/4 टीस्पून। ध्यान रहे 10 वर्ष से कम बच्चों को न दें। यदि ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो एक लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें।